أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم تھری کلاس، کیسے ہیں آپ سب؟ پیارے بچوں، آج ہم اپنا اردو کا سبق نمبر 14 حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پڑھیں گے۔ تو سب شروع کرنے سے پہلے اس کے حاصلات تعلیم پڑھ لیتے ہیں۔ روزمرہ گفتگو میں اعتماد سے حصہ لے سکیں گے۔ عبارت پڑھ کے بلند پانی خاموش مطالعہ کر کے تفہیمی سوالات کے درست جوابات دے سکیں گے۔ ایک منٹ میں کم از کم 60 کثیر الاستعمال الفاظ درست طریقے سے پڑھ سکیں گے۔ تحریر میں ادبی ترتیب 1-10 کا درست استعمال کر سکیں گے۔ تذکیر و تانیث کا فرق جملوں میں واضح کر سکیں گے۔ استفہامیہ اقراری و انکاری جملوں کو ایک دوسرے میں تبدیل کر سکیں گے۔ گھر و استعمال میں پیش آنے والے چھوٹے چھوٹے مسائل کا حل بات چیت و اتفاق کے رائے سے تلاش کر سکیں گے۔ روزمرہ معاملات، گھر، اسکول، کھیل کے میدان میں رواداری اختیار کر سکیں گے۔ سوچیں اور بتائیں، عورتوں میں سب سے پہلے اسلام کس نے قبول کیا؟ تو پیارے بچوں، عورتوں میں سب سے پہلے حضرت خدیجہ الکبریٰ نے اسلام قبول کیا۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ کا کیا نام تھا؟ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ کا نام حضرت خدیجہ الکبریٰ تھا۔ کیا آپ جانتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات کو ام المومنین یعنی مومنوں کی مائیں کہا جاتا ہے؟ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں نبی کریم نے فرمایا، دو عالم میں افضل ترین عورتیں مریم اور خدیجہ ہیں۔ چلیے جو اب ہم اپنا سبق پڑھتے ہیں۔ حضرت خدیجہ الکبریٰ، حضرت خدیجہ الکبریٰ بہت ہی نیک، سخی اور مالدار خاتون تھی۔ عورتوں میں سب سے پہلے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کیا۔ حضرت خدیجہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی روزہ تھی، روزہ کہتے ہیں بیوی کو، ان کی پہلی بیوی تھی۔ آپ نے مشکل حالات میں بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑا، اور انہوں نے اپنا مال، اسباب، سب کچھ اللہ تعالیٰ کے نام میں قربان کر دیا۔ اب ہم اس سبق کی پڑھائی کرتے ہیں۔ حضرت خدیجہ الکبریٰ مکہ مکرمہ کی ایک معزز مالدار خاتون تھی۔ آپ بہت نیک دل اور سخی تھیں۔ آپ کی سمجھداری، نیک سیرت، اعلی اخلاق کی وجہ سے لوگ آپ کو طاہرہ کہتے تھے۔ طاہرہ کا مطلب ہے پاکیزہ عورت۔ پہلے تو ہی ان کا لقب تھا اور وہ مکہ میں اسی لقب سے مشہور تھی۔ حضرت خدیجہ الکبریٰ تجارت کرتی تھی۔ وہ اپنا مال تاجروں کے ہاتھ دوسرے ملکوں میں بھیجتی تھی۔ ایک دفعہ نبی کریم حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ کی کا مال تجارت کی غرض ہوتا ہے وجہ سے ملک شام لے کر گئے۔ حضرت خدیجہ کا غلام میسرہ بھی آپ کے ساتھ تھا۔ واپسی پر غلام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تجارت میں ہونے والی منافع کے بارے میں حضرت خدیجہ کو بتایا تو آپ یہ سن کر بہت خوش ہوئیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت، شخصیت، دیانت، امانت اور صداقت، ان کی ان تمام خوبیوں سے متاثر ہو کر حضرت خدیجہ الکبریٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو شادی کا پیغام بھجوایا۔ اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 25 سال اور حضرت خدیجہ الکبریٰ کی عمر 40 سال تھی۔ ٹھہریں اور بتائیں، حضرت خدیجہ الکبریٰ کے غلام کا کیا نام تھا؟ تو ابھی آپ کو ٹیچر نے بتایا ہے، میسرا۔ پیارے بچوں، سیکنڈ کوشچن ہے، حضرت خدیجہ الکبریٰ سے شادی کے وقت نبی کریم کی عمر مبارک کیا تھی؟ تو شادی کے وقت نبی کریم کی عمر مبارک 25 سال اور حضرت خدیجہ الکبریٰ کی عمر مبارک 40 سال تھی۔ جس طرح ٹیچر نے اہم نکات کو ہائی لائٹ کیا، آپ نے بھی اسی طرح ہائی لائٹ کرنا ہے۔ نکاح کے بعد حضرت خدیجہ الکبریٰ نے اپنا گھر، بار، مال و دولت، سب کچھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان کر دیا اللہ تعالیٰ کی راہ میں۔ آپ دن رات نبی کریم کی خدمت کرتی اور ہر حال میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیتی رہتی۔ نبی کریم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم کو مفید مشورے بھی دیتی۔ مفید مطلب فائدہ مند۔ نبی کریم پر 40 سال کی عمر میں غار حرا میں وحی نازل ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت گھبرائے ہوئے گھر واپس آئے۔ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو تسلی دی اور کہا، آپ ہمیشہ سچ بولتی ہیں، ضرورت مندوں اور غریبوں کی مدد کرتی ہیں، مہمانوں کی خاطر کرتے ہیں، رشتہ داروں کا خیال رکھتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ایسے بندوں کو مصیبت میں نہیں ڈالتا۔
आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा नबी करीम पर ईमान ले आई। औरतों में से सबसे पहले मुसलमान होने का शर्फ हज़रत खदीजतुल कुबरा को हासिल है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबुव्वत का ऐलान किया तो मक्का मुकरमा के लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मन हो गए। हज़रत खदीजतुल कुबरा ने इस कड़े कड़े मतलब मुश्किल वक्त में भी आपका साथ ना छोड़ा। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से बहुत मोहब्बत थी। उनकी वफ़ात के बाद नबी करीम हज़रत खदीजा को का जिक्र हमेशा मोहब्बत से करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, जिस वक्त लोगों ने मेरा इनकार किया वो मुझ पर ईमान ले आई। जब लोगों ने मुझे झुठलाया उन्होंने मेरी तस्दीक की। तस्दीक होता है यकीन करना। हज़रत खदीजतुल कुबरा उम्मुल मोमिनीन है, यानी ईमान वालों की माँ। उन पर अल्लाह ताला की बेशुमार रहमतें नाज़िल हों। आमीन। हमने सीखा, हज़रत खदीजतुल कुबरा एक मालदार और नेक खातून थी। औरतों में सबसे पहले हज़रत खदीजतुल कुबरा ने इस्लाम कबूल किया। हज़रत खदीजतुल कुबरा ने मुश्किलात और मुसीबतों के बावजूद हमेशा नबी करीम का साथ दिया। हज़रत खदीजतुल कुबरा नबी करीम की सबसे पहली सोजा और उम्र मुमिनीन है। प्यारे बच्चों, आपने भी इसी तरह सबक की अच्छे से पढ़ाई करनी है, अहम नुकात को हाईलाइट करना है और इसमें से इमला की प्रैक्टिस भी करनी है। पेज नंबर 96 पे सरगर्मी नंबर 1 है, ये हुए अल्फाज के मायने पूछे। अल्फाज मायने: बादा, अमीर, दौलतमंद, हमरा, साथ, कड़े, मुश्किल, गर्द, वजह, मुनाफा, फायदा, बर, साथ। तो इसी तरह आपने इनको रीड करना है और रीडिंग में इन अल्फाज के मायने भी लिखने हैं। सरगर्मी नंबर 2, सबक के मुताबिक जवाब पर टिक का निशान लगाए। नबी करीम से निकाह के वक्त हज़रत खदीजा की उम्र थी 30 साल, 40 साल, 40 साल। हज़रत खदीजा तुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा करती थी खेती बाड़ी, तिजारत। औरतों में सबसे पहले इस्लाम लाई हज़रत खदीजा तुल कुबरा। मकम करमा के लोग हज़रत खदीजा तुल कुबरा को कहते थे ताहिरा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही नाज़िल हुई कारे हिरामी। तो प्यारे बच्चों, आपने इसी तरह ये सरगर्मी हल करनी है। सरगर्मी नंबर 3 है, सबक के मुताबिक खाली जगह दो लफ्ज लिख कर जुमले मुकम्मल करें। हज़रत खदीजतुल कुबरा मक्का मुकर्रमा की एक डैश पर डैश और मालदार खातून थी। हज़रत खदीजतुल कुबरा दिन रात नबी करीम की डैश करती थी खिदमत। हज़रत खदीजतुल कुबरा ने नबी करीम को शादी का डैश भिजवाया। पैगाम: हज़रत खदीजतुल कुबरा अपना माल ताजरों के हाथ दूसरे मुल्कों में भेजती थी। हज़रत खदीजतुल कुबरा बहुत नेकी और सफ़ी थी। आप इसी तरह खाली जगह फिल करनी है। ये हुए सवाल के जवाब लिखे। ये सवाल के जवाब हम अपनी नीट कॉपी पर लिखेंगे। प्यारे बच्चों, आपने नीट हैंडराइटिंग से कॉपी रेडी करनी है और सवाल के जवाब लिखने हैं और इनको याद भी करना है। हज़रत मोहम्मद हज़रत खदीजतुल कुबरा का सामान कौन से मुल्क लेकर गए? हज़रत मोहम्मद हज़रत खदीजतुल कुबरा का सामान तजारत की वजह से मुल्क शाम लेकर गए। नबी करीम पर जब पहली वही नाज़िल हुई तो हज़रत खदीजा ने उन्हें किन अल्फाज में तसल्ली दी? हज़रत खदीजतुल कुबरा ने कहा, आप हमेशा सच बोलती हैं, गरीबों की मदद करती हैं, अल्लाह ताला ऐसे बंदों को मुसीबत में नहीं डालता। हज़रत खदीजतुल कुबरा उनकी किन खूबियों से मुतासर हुई? हज़रत खदीजतुल कुबरा नबी पाक की अज़मत, दयानत, शख्सियत, अमानत, शराफत और सदाकत से मुतासिर हुई। उम्मुल मोमिनीन का क्या मतलब है? उम्मुल मोमिनीन का मतलब है ईमान वालों की माँ। हज़रत खदीजतुल कुबरा की ज़िंदगी से हमें क्या सबक मिलता है? हज़रत खदीजा की ज़िंदगी से हमें यह सबक मिलता है कि हर हाल में अपनों का साथ देना चाहिए और हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। तो प्यारे बच्चों, जैसा कि शुरू में टीचर ने बताया था, आपने इसको अच्छे से याद भी करना है और अपनी नोट कॉपी पे लिखना भी है। सरगर्मी नंबर 5, मिलकर करें बात। ही हुई वाले गौर से सुने और सवाल के सवाली जवाब दें। इस्लामी माशरे में मस्जिद को बहुत अहमियत हासिल है। मस्जिद मुसलमानों की इबादत का मरकज़ है। यहाँ मुसलमान दिन में 5 मरतबा बाद जुमा नमाज अदा करते हैं। एक ही सफ में खड़े होने से उन सवाल का जज्बा पैदा होता है। तो प्यारे बच्चों,
बच्चों, जिस तरह टीचर ने इसकी पढ़ाई करी है आपने भी इसकी पढ़ाई अच्छे से करनी है, पूरा पूरे पैराग्राफ की। और इन सवाल के जुबानी जवाब के लिए हैं, आप इसके आगे लिख दे सकते हैं। इस तालीम वर्ष में मस्जिद को क्या अहमियत हासिल है? मस्जिद मुसलमानों की इबादत का मरकज है। लफ्जों का खेल अदबी तरतीब, दिया हुआ पैराग्राफ गौर से पढ़ें। इमरान के स्कूल में दौड़ का मुकाबला हुआ, कुल 5 बच्चों ने मुकाबले में हिस्सा लिया। मुकाबला शुरू हुआ तो अहमद सबसे आगे था, लेकिन कुछ ही देर में अली ने उसे पीछे छोड़ दिया और पहले नंबर पर आ गया। ये देखिए यहाँ पे हाईलाइटेड है पहले नंबर, दूसरे नंबर पर हारून और तीसरे नंबर पर हसन आया। जीतने वाले बच्चों को इनाम दिए गए। दिए ऊपर दिए हुए पैराग्राफ में नुमाया किए हुए अल्फाज, पहले नंबर, दूसरे नंबर, तीसरे नंबर अदबी तरतीब को जाहिर करते हैं। इस तरतीब को अदबी तरतीब कहते हैं। प्यारे बच्चों, जैसे कि आपकी क्लास में भी आपके पोजीशंस आती हैं, जैसे कि पहले नंबर पे, दूसरे नंबर पे, तो ये तरतीब अदबी तरतीब कहलाती है। जैसे कि एक, पहला, पहली, पहले, दो, दूसरा, दूसरी, दूसरी। दुरुस्त अदबी तरतीब लिखकर जुमले मुकम्मल करें। चिड़ियों में डैश चिड़िया बड़ी है। तीसरा, तीसरी, तीसरे, तो सही आंसर है तीसरी। अहमद ने डैश गुब्बारा फाड़ दिया। आठवां, आठवीं, आठवीं, आठवां। तो इसी तरह आपने प्यारे बच्चों ये सरगर्मी हल करनी है। सरगर्मी नंबर 7, खत कशीदा मुजक्कर अल्फाज के मोनत लिख कर खाली जगह फुल करें। प्यारे बच्चों, जो अंडरलाइन वर्ड है हमने इसकी मोनत लिखी है। राजा और डैश सैर के लिए गए। राजा की मोनत है रानी। धोबी और डैश ने कपड़े धोए। धोबी की मोनस है धोबन। खालू की मोनस है खाला। इसी तरह आपने ये सरगर्मी हल करनी है। इस्तफामिया इकरारी और इनकारी जुमले, दिए हुए जुमले गौर से पढ़ें। हम देख लेते हैं कि इस्तफामिया इकरारी और इनकारी जुमले कौन से होते हैं। ऐसे जुमले जिनमें कोई सवाल पूछा जाए वो इस्तफामिया जुमले कहलाते हैं। इस्तफामिया जुमलों को सवालिया जुमले भी कहते हैं। जिन जुमलों में किसी बात के लिए इकरार कर लिया जाए वो इकरारी जुमले कहलाते हैं। इकरार मतलब मान लेना किसी बात को। और जिन जुमलों में इनकार कर दिया जाए, मना कर दिया जाए किसी बात के लिए, वो इनकारी जुमले कहलाते हैं। क्या ये तुम्हारी किताब है? इसके आखिर में ये सवालिया जुमला है, इसको इस्तफामिया जुमला भी कहते हैं। और इसके आखिर में सवालिया निशान भी लगता है। जी हाँ, इसमें हमने मान लिया ये बात, ये इकरारी जुमला कहलाता है। ये किताब मेरी नहीं है, जी नहीं, जब नहीं का इस्तेमाल हो जाता है वो इनकारी जुमले होते हैं। दिए हुए जुमलों में इस्तफामिया इकरारी इनकारी जुमले तलाश करके उत्तर का फाइनल लिखें। प्यारे बच्चों, हमारे पास यहाँ पे तीन फाइनल हैं, यहाँ पे हमारे पास जुमले हैं। हमने जो जुमला चुनकर उनके उत्तर का फाइनल में लिखना है। क्या अहमद स्कूल गया था? ये इस्तफामिया जुमला है क्योंकि इसके आखिर में सवालिया निशान है, तो हमने इस्तफामिया जुमले के खाने में लिख दिया। जी हाँ, ये मेरी किताब है, इसमें हमने इकरार कर लिया, ये इकरारी जुमले में जाएगा। जी नहीं, धोबी ने कपड़े नहीं धोए, और ये इनकारी जुमला है। आपने इसी तरह बाकी भी एक्टिविटी सॉल्व करनी है। सरगर्मी नंबर 2, दिए हुए अल्फाज 1 मिनट में दुरुस्त तलफ्फुज़ और रवानी से पढ़ें। आप इसको टाइमर लगा कर भी एक्टिविटी को कर सकती हैं, जैसे कि है लकड़ी, वुज़ू, मेहमान, खिदमत, टुकड़े, फारिग। आपने इसी तरह इन तमाम अल्फाज की पढ़ाई करनी है। सरगर्मी नंबर 10, हज़रत खदीजतुल कुबरा के बारे में 10 मजबूत जुमले लिखें। तो प्यारे बच्चों, आपने लेसन में उनके बारे में बहुत सी मालूम आपको पता चली हैं। आप उनके बारे में कोई से 10 जुमले अपनी रफ कॉपी पर लिखिएगा। आओ करें काम। घर और स्कूल में पेश आने वाले मुख्तलिफ मिसाल की फहरिस्त बनाएं। इनसे मुतलिक बातचीत करें और उनके हल के लिए तजावीज़ भी दें। तो प्यारे बच्चों, ये सरगर्मी आपने अपने ट्यूटर की मदद से हल करनी है। जिस तरह टीचर ने तमाम सबक की पढ़ाई की है और सरगर्मियाँ हल की हैं, आपने भी इसी तरह तमाम सबक की पढ़ाई करनी है और तमाम सरगर्मियाँ हल करनी है और इनको याद भी करना है। प्यारे बच्चों, इस सबक को पढ़ने के बाद हम इस काबिल हो गए हैं कि रोज़मर्रा गुफ्तगू में एतमाद से हिस्सा ले सकते हैं। हम इबारत पढ़ के तकनीकी सवाल के दूर जवाब भी दे सकते हैं। एक मिनट में कम अज़ कम कसीरुल इस्तेमाल अल्फाज
दूर तलकों से पढ़ सकती हैं, तहरीर में अददी तरतीब का इस्तेमाल भी कर सकती हैं और तस्कीर तानीस का फ़र्क जुमलों में वाजिया कर सकती हैं। इस्तफहामिया इकरारी और इनकारी जुमलों को एक दूसरे में तब्दील भी कर सकते हैं। तो आपने तमाम सबक को अच्छे से याद करना है। अल्लाह हाफिज़।